दोस्तों, ब्रह्मांड में कुछ ऐसे ग्रह हैं जो देखने में खूबसूरत है, लेकिन उनके रहस्य बेहद खतरनाक और अद्भुत है। चलिए जानते हैं दो ऐसे ग्रहों के बारे में। HD 1543b नीला और बरसाती ग्रह। यह ग्रह नीले रंग का है और यहाँ बारिश कांच के टुकड़ों जैसी होती है। हवाएं इतनी तेज है कि 8700 किलोमीटर प्रति घंटे चलती है। सोचिए, अगर कोई इंसान वहां होता तो हवा और बारिश दोनों ही बेहद खतरनाक होती। 3ES2b सबसे काला ग्रह। यह ग्रह इतना काला है कि यह अपने ऊपर आने वाली रोशनी का 99% सोख लेता है। इसे अंतरिक्ष से देखना लगभग असंभव है। इस ग्रह का रहस्य हमें ब्रह्मांड की अजीब और अद्भुत दुनिया दिखाता है। तो दोस्तों, ये थे दो रहस्यमयी ग्रह। आपको कौन सा ग्रह सबसे ज्यादा रोचक लगा? नीचे कमेंट करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।